अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। आपका वेलकम करते हैं मिस्टर पैट्स के चैनल में। मैंने अपने सारे बर्ड्स को दाना डाल दिया है, वो खा भी रहे हैं। आपको दिखाने को ये भी दाना खा रहे हैं और सारा को दाना फिंचिस को भी और नीचे ऑस्ट्रेलियन बैंड्स और डॉग को भी और मुर्गियों को भी डाल दिया है। ये देख सकते हैं, आप खा रहे हैं, ये भी खा रहे हैं, चिक्स भी खा रहे हैं, फिंचेस भी खाने आ गए हैं, देख सकते हैं आप। तो आज आपको एक सरप्राइज़ भी देना है। तो वो सरप्राइज़ ये है कि हमारी ये वाली मुर्गी भी अंडे देना शुरू हो गई है। इसने अभी 2 अंडे दे दिए हैं, आज भी ये अंडा देगी। फिर मैं आपको वो भी दिखाऊंगा। ये अभी अंडा देने ही वाली है और हमारी वो वाली मुर्गी भी अंडा दे रही है। ये भी दे रही है अंडा, ये वाली मुर्गी। अब हम दोनों के अंडे मिला के वो वाली मुर्गी के नीचे रखेंगे और उसमें से प्यारे प्यारे से चूजे निकलेंगे। ये और हमने मुर्गी भी लानी है इस मुर्गे के लिए, वो अभी जल्दी लाएंगे इंशाल्लाह। और हमारे डव ने भी अंडे दिए हुए हैं, उसके भी बच्चे निकलने वाले हैं। फिंचीज के बच्चे निकले हुए हैं, वो भी आपको कुछ दिनों तक दिखाऊंगा। ये हमारी फिंचीज है, इसके 3 बच्चे हैं, वो भी आपको दिखाऊंगा कुछ दिनों तक। डव के बच्चे जब निकल आएंगे, जब भी साथ ही दिखा दूंगा आपको इसके भी बच्चे। तो यही थोड़ी सी अपडेट देनी थी। उम्मीद करता हूँ आपको हमारी आज की वीडियो अच्छी लगी होगी। अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ। मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें। मैं किसी अगली वीडियो में अपना बहुत सारा ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।